Hello and welcome to the session, students. We were on the process management service of the operating system. So we in the previous video we have seen what is a process. A process is nothing but a program which is under execution, right? Program under execution competes for the CPU time and other resources. So jo program actually abhi currently execute ho raha hai, that is termed as process. Then humne multi-programming dikha tha. Multi-programming means multiple processes running simultaneously. Running simultaneously in the sense, agar hamare paas CPU hai to डोंट गेट कन्फ्यूज कि सब प्रोसेस एक साथ सीपीयू रन कर रहे हैं. नो, प्रोसेस बाय प्रोसेस पे स्विच होता है सीपीयू, बट ऑल द प्रोसेसेस आर इन द मेन मेमोरी इन रनिंग स्टेट. बिकॉज अगर एक इस ये करने का आइडिया क्या है कि टू रिड्यूस द आइडलनेस ऑफ द सीपीयू, मल्टी प्रोग्रामिंग वॉज यूज, मीन्स मल्टीपल प्रोसेसेस आर रनिंग सो दैट सीपीयू कैन स्विच फ्रॉम वन प्रोसेस टू अनदर इफ process goes into block state or the time slice is over depending upon whichever algorithm is chosen while designing the operating system. Now next we saw the degree of multiprogramming, then context switching. Context switching means processes, the OS, the processor switching from one process to another. Okay, then we saw the three process states. They were running, ready and block. Running means currently running, means full, having full control of the CPU at this point of time. Jo bhi hogi process wo running hogi. Ready means a process which is not waiting for any IO operation and is ready. Is ready means waiting for CPU only. Okay, so yahan par jo process jitna time lagati hai in ready state, that is termed as the waiting time. Next is the blocked process, which is waiting for some input output. Then we saw scheduling. Scheduling में हमने देखा था different criteria थे, fairness, good throughput, CPU utilization, low turnaround time, low waiting time and fast response time. Then उसके बाद हमने priority देखा था. Priority is of three types: external priority, internal priority and purchased priority. Okay. Then you can go through the previous video. If you have not understood anything from this, okay. So now next is, we saw the scheduling philosophy is also non-preemptive and preemptive. Non-preemptive means you cannot forcefully put the process out of the processor. Okay, you have to wait until the process surrenders the resources itself. And preemptive means if any in the runtime, if any urgent process or if any process with higher priority comes into the system, then that policy can be thrown out. So that is called preemptive policy. Means you can forcefully stop the process from working and get the another high priority process into execution. ना नेक्स्ट हमें जो देखना है वो है मल्टीटास्किंग. अब मल्टीटास्किंग क्या है? मल्टी मींस मेनी. डोंट गेट कंफ्यूज विद द टर्म मल्टीटास्किंग एंड मल्टीप्रोसेसिंग. मल्टीप्रोसेसिंग मींस एक से ज्यादा प्रोसेसेस हमारे सिस्टम में चल रही है. उन सब सिस्टम उन प्रोसेसेस चल रही है इन द सेंस वो रनिंग स्टेट में, इधर वो आईओ यूज कर रही है, इधर वो दिस थिंग यूज कर रहे हैं, सीपीयू को यूज कर रहे हैं. मतलब दे आर इन एग्जीक्यूटिंग स्टेट. CPU स्विच करते करते सबको टाइम देते देते सबको कुछ पार्ट एग्जीक्यूट करता रह रहा है. दैट इज मल्टी प्रोसेसिंग. नाउ व्हाट इज मल्टी टास्किंग? अब यहाँ पर हमने देखा मल्टी प्रोसेसिंग में एक प्रोसेस अगर रुकती है या ब्लॉक होती है जो भी, तो सीपीयू स्विचेस टू अनदर प्रोसेस. अब जब सीपीयू स्विचेस टू अनदर प्रोसेस, तो उस प्रोसेस का पूरा स्टेट, उस प्रोसेस का पूरा स्टेटस स्टोर करता है. दैट इज ओनली कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग जो हमने देखा था. पूरा स्टेटस स्टोर करते में एंड नेक्स्ट प्रोसेस में स्विच करने में टाइम लगेगा, थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगेगा रादर देन टास्क स्विचिंग. नाउ व्हाट इज टास्क स्विचिंग? यहाँ पर मल्टीटास्किंग मींस एक ही प्रोसेस को मल्टीपल अंडरस्टैंड दैट एक ही प्रोसेस को एन नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट टास्क में डिवाइड करना एंड उन टास्क को साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूटेड रखना, एग्जीक्यूशन करना साइमल्टेनियसली इन द सेंस वन आफ्टर द अदर टास्क को एग्जीक्यूट करना व्हेनेवर द सीपीयू इज फ्री. यहाँ क्या होगा इस कॉन्सेप्ट की वजह से, इफ दैट प्रोसेस इज ब्लॉक्ड तो अदर प्रोसेस पे जंप करता है सीपीयू. बट मल्टीटास्किंग में जब प्रोसेस को ही छोटे छोटे और टुकड़ों में डिवाइड किया हुआ है, टास्क में डिवाइड किया हुआ है, सो इफ अगर उसका टाइम स्लाइस चल रहा है उसी प्रोसेस का और उसके चार टास्क है, अगर एक टास्क ब्लॉक होता है तो द प्रोसेसर कैन स्विच टू द नेक्स्ट टू द अनदर टास्क इन द सेम प्रोसेस रादर देन ब्लॉकिंग दैट प्रोसेस और एंड स्विचिंग टू अनदर प्रोसेस. सो दिस रिक्वायर्स की प्रोसेस
लेवल पर कॉन्टेक्स्ट स्विच ना होकर टास्क लेवल पर होता है विच इज लेस टाइम कंज्यूमिंग. ओके, एंड वो प्रोसेस सिर्फ एक काम नहीं हो रहा है इसकी वजह से पूरा ब्लॉक स्टेटमेंट नहीं जाएगी, एनी अदर टास्क ऑफ दैट प्रोसेस कैन बी एग्जीक्यूटेड. सो अ टास्क कैन बी डिफाइंड एज एन असिंक्रोनस कोड पाथ विद इन अ प्रोसेस. इन मल्टीटास्किंग अ प्रोसेस कैन कंसिस्ट ऑफ मल्टीपल टास्क विच रन साइमल्टेनियसली. रन साइमल्टेनियसली में डोंट गेट कंफ्यूज कि सब टास्क एक साथ एग्जीक्यूट हो रहे हैं. नो, प्रोसेसर में एट अ पॉइंट ऑफ टाइम एक ही टास्क एग्जीक्यूट हो रहा होगा इफ यू हैविंग सिंगल प्रोसेसर. मल्टी प्रोसेसर है जैसे हमारे अभी के सिस्टम्स है, देन तो इट इज अ डिफरेंट थिंग. सो मल्टीपल टास्क शुड बी एबल टू रन कॉन्करेंटली विद इन अ प्रोसेस, दैट इज द मल्टी टास्किंग. शुड बी एबल टू रन कॉन्करेंटली विद इन अ प्रोसेस. टू टास्क आर डिफाइंड विद इन द सेम प्रोसेस एज शोन इन द फिगर. आगे देखते हैं. दे रन कॉन्करेंटली विद इन द सेम प्रोसेस इफ सिंक्रोनाइज प्रॉपरली. फॉर दैट सिंक्रोनाइजेशन इज नीडेड. जनरली टास्क कैन इज task is encapsulated between task and begin and task and end statements. For task particular task को कैसे define किया जाता है, task begin, task end ऐसे statements. See, coding में जब आप statements लिखते हो तो this happens. When process starts executing, the OS creates a process control block. क्या बोल रहे हैं, जब process execution start करते हैं तो operating system उसका PCB process control block create करता है to know the status of that process. And उसकी addition में in multitasking systems, in the operating systems जो support multitasking, यहाँ पर क्या create होता है, task control block for each of the recognized and declared task within the process. मतलब अगर उस process में divided हैं tasks, काम छोटे छोटे उसको टास्क में डिवाइड किया जा सकता है, देन दैट इज टीसीबी क्रिएट होता है. टीसीबी मींस टास्क कंट्रोल ब्लॉक. सो टीसीबी क्या हेल्प करेगा, टीसीबी कंटेन्स द रजिस्टर सेव एरिया टू रजिस्टर टू स्टोर रजिस्टर एट अ कॉन्टेक्स्ट स्विच ऑफ अ टास्क इंस्टेड ऑफ प्रोसेस. सो जब भी सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम एक टास्क को अगर ब्लॉक करता है नेक्स्ट टास्क को लेके आता है तो प्रीवियस टास्क को रजिस्टर सेव एरिया में उसका कंटेंट रखेगा कि ये टास्क कितना कितने लेवल तक पहुंचा था, कितना उसका काम हुआ था. देन टास्क टू सपोज एग्जीक्यूट होगा. इफ टास्क टू एग्जीक्यूट होते ब्लॉक हुआ, टास्क थ्री एग्जीक्यूट होगा. एंड दैट वे एज पर एज द टाइम ग्रोस तो वहां पर टास्क वन पे भी वापस आएगा वो व्हेनेवर द टास्क वन इज रेडी. सो दिस इज द एग्जाम्पल जो यहाँ पर बोला था. टू टास्क आर डिफाइंड. अब यहाँ पर दो टास्क है, टास्क जीरो एंड टास्क वन. टास्क जीरो क्या बोल रहा है, रीड अ प्रोसेस, प्रोसेस अ रिकॉर्ड, देन राइट अ रिकॉर्ड. सो जैसे टास्क जीरो हुआ, टास्क वन एग्जीक्यूट हो सकता है. टास्क जीरो ब्लॉक हुआ, इट विल चेक इफ टास्क वन कैन बी डन और नॉट. इफ इट कैन बी डन, इट विल एग्जीक्यूट, अदरवाइज इट विल स्विच टू सम अदर टास्क. अगर एक प्रोसेस के चार सपोज टास्क है, आठ टास्क है, जितने भी टास्क है, अगर आठ में से आठों को टाइम स्लाइस रहते हुए उस प्रोसेस के पास जब तक टाइम है, जब तक सीपीयू ने ऑपरेटिंग सिस्टम ने उसको टाइम दिया हुआ है, जब तक उसको सीपीयू अलॉटेड है, अगर उस प्रोसेस का कोई भी टास्क जो किया जा सकता है परफॉर्म, तो इट विल एग्जीक्यूट, अदरवाइज इट विल स्विच फ्रॉम वन प्रोसेस टू अनदर. सो यू अंडरस्टैंड प्रोसेस, मल्टी प्रोसेसिंग इज डिफरेंट एंड मल्टी टास्किंग इज डिफरेंट. So multitasking allows the flexibility and it improves the CPU utilization. It reduces the overhead of context switching at a process level through adding to those at task level. Okay, I explained you already this. कि context switching क्या करेगा, process level पे context switching को का overhead कम करेगा by not switching at process level, rather switching at task levels. So, but at task level it is less time consuming. That is the advantage of multitasking. Okay. Next is multi-threading. It is again same process को ये divide किया जाता है n number of threads में. Task multitasking and multi-threading में ये difference है कि tasks independent होते हैं, threads are dependent on each other and threads का जो भी है data जो store होगा एक ही जगह store होगा. मतलब they will be sharing the memory space and if one thread has written something, then other thread will be able to see that and will be able to use that or access that for the further execution. So process is divided into threads. It is same as multitasking where a thread is same as task. Each thread for a process has a program counter, stack, register, save area, but it shares same address space with other. As different threads read and write the same memory location, inter-thread communication can be achieved easily.
ओके. सो इंटर थ्रेड कम्युनिकेशन मतलब समझा होगा अगर आपने एक ही प्रोसेस के एन नंबर ऑफ थ्रेड्स जो एक ही जगह पर लिख रहे हैं या एग्जीक्यूट कर रहे हैं. सपोज अगर एक थ्रेड ने एग्जीक्यूट लेने का काम किया कि एक ही वैल्यू एक्सेप्ट की, एक ही वैल्यू एक्सेप्ट की 10, दूसरा थ्रेड है जो उस वैल्यू को प्रिंट कर रहा है. तो इफ दैट थ्रेड is here it is inter thread means that second thread will be able to use the value of a variable which is written by the first thread. Okay, means they are using the same address space, same memory locations. That means they can communicate with each other, whereas tasks are independent. Okay, now next is time sharing. टाइम शेयरिंग, इन टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, सी टाइम शेयरिंग नाम से ही आपको पता चलता है टाइम विल बी शेयर्ड है. ओके, टाइम विल बी शेयर्ड मीन्स द ऑपरेटिंग सिस्टम विल शेयर इट्स टाइम, विल शेयर द सीपीयू टाइम टू ईच एंड एवरी प्रोसेस. अब यहाँ पर मैं आपको पहले ये डायग्राम से थोड़ा एक्सप्लेन करती हूँ. यहाँ पर देखो, देर आर एन नंबर ऑफ यूजर्स. So n number of users are coming through n number of terminals. Now terminal आपको पता है, terminal means the input output video, the visual display unit means that they are having the basic input output devices and basic memory and a normal processor, not very strong processor. Now what they are doing, they want to execute their programs or they want to execute their processes. What they will do, they have, for that they are dependent on the main server, the main CPU. So यहाँ पर जो main CPU है, या तो ये क्या हो रहा है, each user will fire its job and this main CPU will divide its time into all the users and it will be so fast that every user will think that I have the full control of the CPU. That is the basic idea of client server architecture, that n number of clients are connected to a server and server time is getting divided into all the clients, but the clients, what they think that I have the full control of the CPU. अब आप simple है, n number of websites हम जब उसको use करते हैं for while booking the tickets. So simple, भी बुक माई शो का ही आप एग्जाम्पल ले लो. यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, आप टिकट बुक करते हो, क्या उस टाइम पे बुक माई शो और कोई नहीं यूज कर रहा होगा, क्या आपको पता चलता है? नहीं. सिंपल एज दैट. सो दैट इज टाइम शेयरिंग, द सीपीयू टाइम इज डिवाइडेड इनटू ऑल द टर्मिनल्स. टाइम शेयरिंग रेफर्स टू द एलोकेशन ऑफ कंप्यूटर रिसोर्सेज. एलोकेशन ऑफ कंप्यूटर रिसोर्सेज मीन्स मेमरी, सीपीयू, कंप्यूटर रिसोर्सेज को अलोकेशन इन टाइम डिपेंडेंट फैशन. इन टाइम डिपेंडेंट फैशन मीन्स इट इज टाइमली, टाइम डिपेंडेंट फैशन टू सेवरल प्रोग्राम साइमल्टेनियसली बाय मीन्स ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग एंड मल्टी टास्किंग. सो मल्टी प्रोग्रामिंग मीन्स उस ऑपरेटिंग सिस्टम के पास सबसे पहले तो मल्टी प्रोग्रामिंग एंड मल्टी टास्किंग फीचर होना चाहिए. मीन्स इट शुड बी एबल टू रन द मल्टी प्रोग्रामिंग, मीन्स शुड बी एबल टू एग्जीक्यूट, should be able to handle multiple processes, multiple tasks at the time. So see, in any scenario mein, multi-programming and multitasking mein, it is like dividing the computer resources in time-dependent fashion, matlab time deke. Okay, it provides a large number of users direct access to the computer for problem solving. So it सिंपल है, लार्ज नंबर ऑफ यूजर्स एक साथ कंप्यूटर को यूज कर सकते हैं प्रॉब्लम्स अपने सॉल्व करने के लिए. दिस इज अकम्प्लिश्ड बाय प्रोवाइडिंग अ सेपरेट टर्मिनल टू ईच यूजर. सो टाइम शेयरिंग में क्या है, सेपरेट टर्मिनल दिया हुआ है हर यूजर को, उनको मेन कंप्यूटर एक्सेस करने दिया जाता है इन टाइम डिपेंडेंट, मतलब टाइम बाय 2 सेकेंड 10 सेकेंड 10 सेकेंड के टाइम स्लाइस जो भी रहता है, दैट इज टर्म्ड एज टाइम स्लाइस. इन टाइम शेयरिंग सीपीयू टाइम इज डिवाइडेड अमंग ऑल द यूजर्स ऑन अ शेड्यूल्ड बेसिस. It allows all user programs a brief share of CPU time turn by turn. Each user program is allocated to a very short period of CPU time one by one. Okay, time slice दिया, CPU का time दिया, जैसे ही उसका time slice है एक process one का, तो that process will be having full control of the CPU. If that process is blocked or it is waiting for some input output, it will be switched out and next process will be given the chance. So the short period of time. So you're getting all this are working. सारे जो concepts अब तक हमने सीखे multi programming, multitasking, time sharing, ये सब एक साथ चीजें काम करती हैं to make the most of the CPU, to most the most of a system, ताकि हम CPU को खाली ना बैठने दें, ज्यादातर काम उससे किया जा सके. The short period of time during which a user gets the attention of CPU is known as time slice. अब ये भी one mark में आपको definition आता है exam में, what is time slice? The short period of time during which a user gets the full attention of the CPU. Full लिखना जरूरी नहीं है, the attention of the CPU is known as a time slice.
नेक्स्ट है, अब इसमें क्या क्या चीजें मैटर करती है, द प्रोसेसिंग स्पीड ऑफ द सिस्टम, कितना फास्ट प्रोसेसर है, कितना स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर है, ऑब्वियसली क्योंकि इतने सारे प्रोसेसर को उसको हैंडल करना है. मल्टी प्रोग्रामिंग के साथ साथ प्रोसेसिंग की स्पीड, ये सब मिला के, देन टाइम शेयरिंग मिला के, इट विद टाइम शेयरिंग अलाउज द सीपीयू टू स्विच फ्रॉम वन यूजर स्टेशन टू अनदर एंड डू अ पार्ट ऑफ ईच जॉब इन द एलोकेटेड टाइम स्लाइस अंटिल द जॉब इज कंप्लीटेड. सो जब तक जॉब कंप्लीट नहीं होता, मल्टी प्रोग्रामिंग है एंड प्रोसेसर बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, टाइम शेयरिंग सिस्टम है, तो ईच एंड एवरी प्रोसेस विल बी गिवन अ टाइम स्लाइस. व्हेन द टाइम स्लाइस इज ओवर, द मल्टी प्रोग्रामिंग के होने की वजह से द ओएस विल स्विच टू नेक्स्ट प्रोसेस. It will schedule the next process on the processor, and then this will go on happening till the time the processes are complete. Okay. Then ये हमने डायग्राम ऑलरेडी देखा. Though it appears, now this is very important. Though it appears several users are using the computer system at the same time, only one program can be in the control of CPU. Okay. एक टाइम पे एक ही प्रोग्राम सीपीयू में रहेगा. सो ऑल द यूजर्स विल फॉल इन वन ऑफ द फॉलोइंग थ्री स्टेट्स. अब ये प्रोसेस स्टेट्स की तरह ही है, बट ये दिस इज फॉर यूजर्स. अब यूजर करंटली उसका एग्जीक्यूशन हो रहा है, या वो वेटिंग में है, या वो ब्लॉक्ड है, तो उस पे तीन स्टेटस है, एक्टिव, रेडी एंड वेट. एक्टिव मीन्स द यूजर्स प्रोग्राम इज करंट, यूजर्स प्रोग्राम करंटली हैज द कंट्रोल ऑफ द सीपीयू. उस यूजर जिसका प्रोग्राम करंटली सीपीयू एग्जीक्यूट कर रहा है, दैट इज द एक्टिव यूजर. देन रेडी, द यूजर्स प्रोग्राम इज रेडी टू कंटिन्यू बट वेटिंग फॉर द टर्न टू गेट द अटेंशन ऑफ द सीपीयू. जस्ट लाइक प्रोसेस स्टेट में हमने देखा था कि रेडी है ये यूजर विद, इट इज, ही इज नॉट वेटिंग फॉर एनी इनपुट आउटपुट एंड बट वेटिंग फॉर द अटेंशन ऑफ द सीपीयू. देन वेट स्टेट में कौन सा यूजर रहता है, जो आईओ ऑपरेशंस के लिए वेट कर. सो टाइम शेयरिंग सिस्टम रिड्यूसेस व्हाट, सब लोग मिलके क्या काम कर रहे हैं कि सीपीयू को, सीपीयू इज वेरी पावरफुल, यू कैन सी ये ब्रेन है, आपको पूरा कंप्यूटर वर्क करने में हेल्प करता है. सो उसको बिठाना नहीं है. सो सीपीयू रिड्यूसेस द सीपीयू आइडल टाइम, इट इंक्रीजेस द सीपीयू यूटिलाइजेशन ऑल्सो. Now next, with this we complete the process management and of an operating system. Next what we have to do is मेमोरी मैनेजमेंट. नाउ आपको याद होगा, मैं बार बार बोल रही हूँ हर न्यू सर्विस स्टार्ट करने से पहले, दैट देर आर थ्री मेन इम्पॉर्टेंट सर्विसेज ऑफ एन ऑपरेटिंग सिस्टम. वॉट आर दे? इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट, प्रोसेस मैनेजमेंट, मेमोरी मैनेजमेंट. सो अब तक ये आपको समझ में आ गया होगा कि नाउ वी आर ऑन द थर्ड पार्ट ऑफ द थर्ड सर्विस ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम. अब थर्ड ये जो है, दैट इज मेमोरी मैनेजमेंट. मेमोरी मैनेजमेंट में मेमोरी से रिलेटेड बात होगी. इन्फॉर्मेशन मैनेजमेंट में हमने देखा कि हमारी इन्फॉर्मेशन के साथ ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरह से उसको सेव करने की क्या क्या टेक्निक्स यूज करता है, एक्सेस करने की क्या क्या टेक्निक यूज होता है. देन प्रोसेस मैनेजमेंट में हमने देखा कि एन नंबर ऑफ प्रोसेसेस जब एग्जीक्यूट होती है, तो हाउ द ओएस वर्क्स सो दैट हमारे सब जॉब्स एक साथ कंप्लीट हो सके एंड वी शुड हैव द इल्यूजन दैट एवरीथिंग इज गोइंग वेरी स्मूथ. Okay, now this is memory management. अब ये कौन सी memory की बात होगी? This we are talking about the main memory. Main memory क्या है? Main memory is nothing but your RAM. Secondary memory क्या है? Hard disk. आपको पता है हमारा सब data hard disk में store होता है, secondary memory में store होता है. But whenever we want, we have programs saved on our secondary device. But whenever we open it, whenever that program is executed, that becomes a process and it is loaded in the main memory. अब वो जब main memory में load होता है, मतलब उसको जगह चाहिए ना, तो यही हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं कि उसको जगह जब चाहिए, तो दो बातें होगी यहाँ पर, एक तो जगह चाहिए, दूसरा तो CPU उसकी address को पहचानेगा कैसे, जानेगा कैसे. ओके, सो मेमोरी मैनेजमेंट में हम यही देखेंगे कि किस फैशन में, किस टेक्निक से मेमोरी में जगह मिल रही है हमारे प्रोसेसेस को और ओएस उसको यूज कर पा रहे. सो अंडर दिस सर्विसेज जनरली मेमोरी एलोकेशन, डी एलोकेशन इज डन बाय द ऑपरेटिंग सिस्टम. इस सर्विस में क्या हो रहा है जनरली? मेमोरी एलोकेशन एंड डी एलोकेशन. अगेन फ्री मेमोरी इज ऑल्सो चेक. सो बार बार फ्री मेमोरी भी चेक होती रहती कि what is the free memory so that whenever the new process comes into the system, those process ko kahan jagah deni. For above things to be done, variety of memory management systems are there as follows. Teen, ab yahan par exam mein memory management kya hai aur kaun se different techniques hai jisme memory manage hota hai, to sirf ye bhi 3 marks mein aata hai, to there you have to just list all these 3 types and the categories into it. Yahan par pehla hai contiguous real memory management system. Contiguous means
इतना समझ गया होगा कि कंटिन्यू ओके कंटिन्यूअस जगह चाहिए रियल मेमोरी मैनेजमेंट. अब रियल मेमोरी में बाद में आऊंगी. मैनेजमेंट सिस्टम उसमें कौन सी तीन है, सिंगल कंटिग्यूस फिक्स्ड, कौन सी तीन पॉलिसीज हैं, सिंगल कंटिग्यूस रियल मेमोरी मैनेजमेंट, फिक्स्ड पार्टीशन एंड वेरिएबल पार्टीशन. ओके देन नेक्स्ट इज नॉन कंटिग्यूस रियल मेमोरी मैनेजमेंट. ये और ये एकदम सेम है, रियल मेमोरी मैनेजमेंट ही है. यहाँ कंटिग्यूस है या नॉन कंटिग्यूस है. नॉन कंटिग्यूस है मीन्स जो भी जगह हम हमारे प्रोसेस को देने वाले हैं दैट कैन बी नॉन कंटिग्यूस, मीन्स दैट कैन बी दैट इज लाइक कि प्रोसेस को हम इन पीसेस डिवाइड करके जगह दे रहे हैं, दैट इज नॉन कंटिग्यूस. डोंट वरी, आगे सब एक एक करके हम जब करेंगे तो सब समझ में आएगा. द नेक्स्ट वन इज नॉन कंटिग्यूस वर्चुअल मेमोरी मैनेजमेंट सिस्टम. नॉन कंटिग्यूस तो है बट वर्चुअल मेमोरी है, तो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ वर्चुअल मेमोरी मैनेजमेंट सिस्टम. Now, in contiguous scheme, program is loaded in contiguous memory location, but non-contiguous doesn't require it. क्या बोल रहा है? Contiguous memory scheme में, ये ना पूरा briefly आपको details देगा. Contiguous memory में program जो भी हमारा load हो रहा है, इसको continue जगह चाहिए. Contiguous memory location मतलब अगर एक process को 10 KB का जगह चाहिए, तो 10 KB का जगह उसको एक साथ दिया जाए. बट नॉन कंटिग्यूस डजंट रिक्वायर इट. नॉन कंटिग्यूस में ऐसा नहीं है. नेक्स्ट क्या बोल रहा है? बट द प्रोग्राम शुड बी डिवाइडेड इनटू चंक्स. शुड बी डिवाइडेड इनटू चंक्स मतलब नॉन कंटिग्यूस मेमोरी में द प्रोग्राम जो हमें मेमोरी में लोड करना है उसको बिफोर लोडिंग, क्योंकि हम कंटिन्यूस मेमोरी एलोकेशन नहीं कर रहे हैं, मतलब डेटा कंटिन्यूस फैशन में प्रोग्राम प्रोसेस को कंटिन्यूस फैशन में जगह नहीं मिलेगा. सो प्रोग्राम को हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे इंटू वॉट, इंटू चंक्स. एंड दैट चंक्स आर ऑफ सेम साइज इन पेजिंग एंड डिफरेंट साइज इन सेगमेंटेशन. अब ये पेजिंग एंड सेगमेंटेशन दो टेक्निक्स है जिसमें the process is divided into pages and loaded in the memory. ये हम देखेंगे आगे. Next जो तीसरा category था, contiguous समझा, non-contiguous समझा for real memory. Now next is virtual में. So virtual में क्या बोल रहा है? In one line यहाँ पर explanation है. हम एक-एक करके सब detail में भी पढ़ने वाले. So while in virtual memory only a part of process image is loaded in memory, we are focusing about all those terms and detail in this chapter. So, यहाँ पर क्या होगा, वर्चुअल मेमोरी में प्रोसेस का पार्ट लोड होगा. पार्ट लोड होगा मतलब अगर प्रोसेस को पूरा का पूरा 10 के भी चाहिए एग्जीक्यूट होने के लिए मेमोरी में जगह चाहिए, तो 10 के भी ना देते हुए उसको इनिशियली लोड होने के लिए, इनिशियली स्टार्ट होने के लिए कितना जगह चाहिए, दैट मच पार्ट ऑफ द प्रोसेस विल बी लोडेड इन द मेमोरी. बट ये सारी चीजें यूजर को पता नहीं चलती है, यूजर के इमेजिनेशन में कि मेरा पूरा प्रोसेस मेमोरी में है, आई एम एबल टू वर्क विद इट, इट्स फाइन. सो दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज वर्चुअल मेमोरी. Now next is single contiguous. अब इस वीडियो में हम ये single word contiguous cover करते हैं. Then in the next video we will be starting with the partitions. Single contiguous memory management system, which is a part of contiguous real memory management system. Real memory का और virtual memory में तो आपको difference समझना है कि real memory management system means whole process will be in memory. Real whole process will be in memory. That is real allocation in simply. And virtual means only a part of process is in memory, assuming or giving the illusion that fully your process has been loaded. So single contiguous mein kya, real memory management system mein kya hoga? Ab iske har word apne apne meaning batate hai aur usi ke hisab se aapka ये टेक्निक काम भी करता है. रियल मेमोरी मैनेजमेंट सिस्टम मतलब जितनी प्रोसेस को जगह चाहिए उतनी मेमोरी में दी जाएगी. ओके डन. कंटिग्यूस क्या बोल रहा है, कंटिन्यूस फैशन में उसको मेमोरी दिया जाएगा. अगर 10 के बी चाहिए तो कंटिन्यू 10 के बी का डेटा दिया, कंटिन्यू 10 के बी स्पेस उसको दिया जाएगा. एंड देन इट इज सिंगल. नाउ सिंगल यहाँ पर क्या आइडेंटिफाइंग करता है, दिस इज फॉर सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम. सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम मतलब सिंगल यूजर एंड सिंगल प्रोसेस मीन्स एट अ टाइम एक ही प्रोसेस आपका मेमोरी में होगा. एक ही प्रोसेस मेमोरी में होगा मींस एक प्रोसेस आएगा मेमोरी में लोड हुआ, एग्जीक्यूशन चला सीपीयू का. अगर वो प्रोसेस ब्लॉक हुआ या व्हाटएवर या कंप्लीट हुआ, इट विल बी स्वैप्ड आउट फ्रॉम द मेमोरी एंड न्यू प्रोसेस विल बी लोडेड. मतलब नो मल्टी प्रोग्राम. ओके, इन दिस स्कीम ऑफ अ सिंगल कंटिग्यूस मेमोरी मैनेजमेंट फिजिकल मेमोरी इज डिवाइडेड इंटू टू
कंटिग्यूस एरिया, वही बोल रहा है, दो कंटिग्यूस एरियाज में एक्चुअली फिजिकल मेमोरी को डिवाइड किया जाता है, जिसमें से एक एरिया, ऑब्वियसली सिस्टम ऑन करना है, सिस्टम को स्टार्ट होना है, तो बेसिक जो ऑपरेटिंग सिस्टम रहेगा एक एरिया उसको दिया जाएगा, एंड वन विल बी फॉर द यूजर प्रोसेसेस. वन ऑफ देम इज परमानेंटली एलोकेटेड टू द रेसिडेंट पोर्शन ऑफ द ऑपरेटिंग सिस्टम एज शोन इन द फिगर. द ऑपरेटिंग सिस्टम मे बी लोडेड एट द लोअर एड्रेसेस और टॉप एज शोन इन फिगर दिस, और इट कैन बी लोडेड एट हायर एड्रेसेस. दीज एड्रेसेस are determined at the time of hardware design in computer. So hardware point of view, कौन सा address किसको दिया जाएगा, that is designed. But idea is that one part will be given to OS and other part will be left vacant for the user processes. As and when the process comes, it will be loaded in this area from this memory address. तो चाहे वो process इससे छोटी भी क्यों ना हो, बहुत सारी जगह बच भी क्यों नहीं रही हो, then to no other process can come into picture. Only one process is in memory at any point of time. मतलब CPU अगर इस प्रोसेस पे काम नहीं भी कर पा रहा है, then also yes, it has to wait. Otherwise, जब उसका time slice complete होगा या जब वो complete होगा, it will be swapped out of the memory and new process can be brought in. So at any time, this is giving you the explanation, at any time only one user process is in the memory. Whenever this process is complete, then the next process is brought into the memory. So all the ready processes, now baki ka cheeze kaise kaam kar rahi hai yahan par, jo bhi dusri ready processes hai, are held on disk in exe form. In disk means in secondary storage device. OS holds their PCBs in memory according to their priority. तो उसका PCB hold करके रखता है, means it has created the PCB process control block for each of the processes and priority के हिसाब से उसको ready करके रखता है. And then whenever the memory is free, whenever the memory, यहाँ पे पूरी memory की बात हो रही है. Okay, whenever the memory is free, whenever that process which was executing is has come out or has completed the execution, then new process from the disk is loaded. So only one process runs in memory. When that process is blocked, it is swapped out from the memory to disk, and the next priority process is swapped in the main memory from the disk and it starts running. So this scheme has very fast access time. Access time ज़्यादा है memory में. जब भी बात हो रही है students, memory को किस तरह से देखा जाना चाहिए कि memory का जगह, means the memory should be more, the access time should be less. Getting the size of the memory should be more and the access time should be less. Size of the memory zyada hoga to kya hoga, zyada processes exist. Not in this scheme, but वैसे ही generally memory की बात कर रही हूँ. Memory को कैसे categorize किया जाता है कि memory का size ज्यादा होना चाहिए so that system ज्यादा efficiently काम कर पाए. इसी system का जो भी working है, it will be wholly solely dependent upon the processor and memory. Why? Because powerful processor है, memory कम है, लोड ही नहीं होगा तो कैसे प्रोसेसर काम करेगा, नॉट एट ऑल. अगर बहुत ज्यादा मेमोरी है, प्रोसेसर उतना ज्यादा एफिशिएंट नहीं है, उतना पावरफुल नहीं है, तो भी काम नहीं. सो दीज टू फैक्टर्स हैज टू बी वेरी पावरफुल, दैट द मेमोरी साइज शुड बी देयर, शुड बी गुड, एंड द प्रोसेसर शुड बी पावरफुल. ओके, तो मेमोरी को कैसे तोला जाता है कि मेमोरी का साइज ज्यादा होना चाहिए एंड एक्सेस टाइम कम से कम होना चाहिए. Okay, so this scheme has very fast access time, but use is limited as it is not having multi-user facility, isn't it? Access time kam hai, but multi-user facility. Now next is partitions. So I will end up my video here. In the next video, we'll be discussing about the partitions. That is the real memory, contiguous real memory management system ke ye do areas ko cover kare. Okay, that will be fixed partition and variable. So that's all for today. Bye for now. See you in the next video.